पृथ्वी पर हर साल लगभग 5 लाख भूकंप आते हैं, जिनमें से 1 लाख भूकंप ही महसूस किए जा सकते हैं और सिर्फ 100 भूकंप ही ऐसे होते हैं जो तबाही मचाते हैं। इसी तरह के एक भूकंप के कारण 1811 में उत्तरी अमेरिका की मिसिसिपी नदी उल्टी दिशा में बहने लगी थी। तो दोस्तों, भूकंप से जुड़ा ये तथ्य आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और इसी तरह के फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।